मजूसी जेड़े खोजी हन लोग खोजदे हन ओ तुहाडे कोल आउंदे हन ते ओ तुहानू पुछदे हन। सानू भी एहो जी शांति चाहीदी है, सानू भी एहो जिहा ईमान चाहीदा, सानू भी एहो जिहा रब दा प्यार चाहीदा, एहो जिहा सानू भी चाहीदा मिलना। ते जिहड़ा दिंदा ओह किथे है, उहदा नाम है खुदा वंद यीशु। ते इह तुसां दसणा वा, बोलो मजूसी उदों नहीं सी पुछदे, हुण भी पुछदे हन, हुण भी पुछदे हन। असी यीशु मसीह नूं मिलना चाहने हैं, देखना चाहने हैं। दसो ओ किथे है? हुण अपना आप विखाओगे तो यीशु नूं विखाओगे? विखाउणा किद्दां है? कुछ कुछ जिन्ना जिन्ना विखाया मैं उन्होंने नां दसना चाहुंदा है। बोलो, पहला एक आयत पढ़ांगे, पढ़िए। मत्ती दी अंजील बाब 25 ते आयत 25 तो। इसलिए मैं डर गया और सातन तेरा तोड़ा मिट्टी में छिपा दिया। इसलिए मैं डर गया, एने ओ आदमी जिन्ना नू ईमान मिलिया। ईमान तुहानू रिश्तेदारां विच्चों ना मिलिया सी, ना मिलेगा, ना मिल सकदा। किसे रिश्तेदार विच रिश्ता ही है, नहीं ते ईमान कित्थों मिलना। ए मैं डर गया ते तेरा तोड़ा छुपा दिता। ते ओ आदमी सी जिन्हों पहला ईमानदारां विच खुदा ने शामिल किया, ईमानदारां विच शामिल करके फिर उसनों कहा कि तू हुण कर्म कर। कर्म तो कहिंदा भी मेरे को ते है ही कुछ नहीं, मैं कादे नाल करां कर्म। उसने कहा कि तैनू 5 तोड़े दिते कर्म करने वास्ते। सारिया ने बोलना, एक तोड़े विच 25 किलो चांदी पई हुंदी है, उहदा नाम एक तोड़ा। ते इह जिहड़ा वजन है, ਇਹ 25 ਕਿਲੋ ਨਵਾਂ ਵਜ਼ਨ ਹੈ, ਪੁਰਾਣਾ ਹੈਗਾ 27 ਸੇਰ। ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਸ ਵਕਤ ਉਹਨੂੰ 5 ਤੋੜੇ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, ਉਹਦੀ ਸਿਹਤ ਵੇਖ ਕੇ, ਉਹਦਾ ਹਾਲਾਤ ਵੇਖ ਕੇ, ਉਹਦੀ ਸ਼ਕਲ ਵੇਖ ਕੇ, ਵੀ ਇਹ 5 ਤੋੜਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। एक होर आया तो उन्होंने भी उसनू 2 तोड़े दिते गए, उसनू भी काम दिता गया ते काम करने वास्ते दौलत भी दिती। सब तो पहला हुक्म जिहड़ा खुदा ने दिता इंसान नू, उन्हूं हुक्म दिता सी काम कर अते राखी कर। पहला नहीं हुक्म दिता भी फल ना खाई, ये दूसरा हुक्म है। पहला हुक्म है काम कर। सारे बोलो, वर्क इज वर्शिप। लोकी कहने गीत गाते ने वो वर्शिप करते ने, वर्शिप नहीं है वो। गीत गाना सिंग ए सॉन्ग, गीत गा, इन भगती नहीं कहना। लोगों ने अजकल दे पढ़िया लिखिया ने एक गलत लफज बना दिता, केड़ा भगती नू गीत विच लै लिया,
ਤੇ ਫਿਰ ਨਾਲ ਲਾ ਲਿਆ ਇਹ ਵਰਸ਼ ਪਿਆ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹ ਲਿਓ, ਲਿਖ ਲਿਓ ਬੇਟਾ। ਤੇ ਨਾਲੇ ਇਹ ਕੱਲ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਭਾਅ ਜੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਿਸਿਜ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਤੇ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਕਾਪੀਆਂ ਲਿਆਏ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਕਾਪੀਆਂ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਾਪੀਆਂ ਲੈ ਆਇਓ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਹੈ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਤੋ ਕਾਪੀਆਂ ਕਾਫੀ ਲਿਆਏ ਨੇ ਤੇ ਪੈੱਨ ਵੀ ਲਿਆਏ ਨੇ ਤੇ ਪੈਨਸਲਾਂ ਵੀ ਲਿਆਏ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ। ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਇਹ ਬੱਚੇ ਇਹ ਆਮ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਨੇ ਨਾ, ਇਹ ਆਮ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਮ ਨਾ ਸਮਝਿਓ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਨਿੱਕਿਆ ਨਿੱਕਿਆ ਨੇ ਕਰਕੇ ਵਿਖਾਉਣਾ। ਬੋਲੋ ਕਰਕੇ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼। ਹੁਣ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਦਾ ਸਬਕ ਸੁਣਨਾ। ਇਹ ਫਿਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਇੱਕ ਤੋੜਾ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ ਵੀ 25 ਕਿਲੋ ਚਾਂਦੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਚਾਂਦੀ ਖਾ ਲਈ ਅਤੇ ਰੰਗ ਚਾਂਦੀ ਦਾ ਅਜੇ ਵੀ ਹੈਗਾ। ਅਤੇ ਪਹਿਲਾਂ 1 ਤੋਲਾ ਚਾਂਦੀ ਦਾ ਰੁਪਈਆ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਅੱਜ ਉਹ ਰੁਪਈਆ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 700 ਰੁਪਈਏ ਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਵਰਲਡ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਪਾਉਂਡ ਕਰੰਸੀ ਅਤੇ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ ਰੁਪਈਏ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਡੋਲਰ, ਉਹਦਾ ਰੇਟ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਪੈਸੇ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ। ਜੇ ਸਾਡੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਪੈਸਾ ਪੈਸਾ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ, ਦੌਲਤ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੌਲਤ ਹੀ ਰਹਿੰਦੀ, ਤਾਂ ਬਾਹਰਲੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਮਾਈ ਕਰਨ ਆਇਆ ਕਰਨਾ ਸੀ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਪੈਸੇ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ। ਸੁਣਦੇ ਠੀਕ ਹੈ? ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਕਰੰਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬਾਹਰਲੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ, ਹਾਂਜੀ ਕਿਹੜੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਕਰੰਸੀ ਆ ਜਿਹਦਾ ਰੇਟ 750 ਰੁਪਈਆ? ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੂੰ ਦੱਸ ਹੈ ਤਾਂ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ 750 ਦਾ ਰੁਪਈਆ ਸੀ ਸਾਡਾ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ, ਖਰੀ 1 ਤੋਲਾ ਚਾਂਦੀ। ਅਤੇ ਲੋਕ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਦੇਖਿਆ ਹੀ ਜਦੋਂ ਯਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ 30 ਰੁਪਈਏ ਲਏ ਸੀ ਫੜਵਾਉਣ ਦੇ, ਉਹ ਵੀ ਚਾਂਦੀ ਦੇ ਸੀ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੋਲ ਕੇ ਦਿੱਤੇ ਸੀ, ਅਤੇ ਤੋਲ ਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਤੋਲ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਸਨ, 30 ਰੁਪਈਆ ਘੱਟ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਹੁਣ ਜੇ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ 1 ਰੁਪਈਆ ਅਤੇ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ $3, ਕਿੰਨੇ ਡਾਲਰ ਆਉਣਗੇ ਯਾਰ? ਥੋੜ੍ਹੇ ਚਿਰ ਹਿਸਾਬ ਕਰ ਲੈ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਲੈਂਦਾ। ਹੈਂ 1 ਰੁਪਈਏ ਦੇ 180 ਅਤੇ 750 ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਡਾਲਰ ਆ ਗਏ? ਕੌਣ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਪੈਦਾ, ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਬੈਠੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ। ਸੁਣਦੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ? ਅਮੈਰੀਕਾ ਦਾ ਡਾਲਰ 180 ਰੁਪਈਆਂ ਦਾ, ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਰੁਪਈਆ 750 ਰੁਪਈਏ ਦਾ, ਕਿੰਨੇ ਹੋ ਗਏ? ਉਹ ਭਾਅ ਜੀ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ 1 ਰੁਪਈਆ 750 ਰੁਪਈਏ ਦਾ ਵਾ ਅੱਜ ਰੇਟ ਇਹਦਾ,
ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਬਣ ਗਿਆ? ਉਹ ਡਾਲਰ ਕਿੰਨੇ ਆਉਣਗੇ? 750 ਰੁਪਈਏ ਦੇ ਯਾਰ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਲਓ। ਡਾਲਰ ਕਿੰਨੇ ਆਉਣਗੇ? 750 ਰੁਪਈਏ ਦੇ ਡਾਲਰ ਕਿੰਨੇ ਆਉਣਗੇ? ਜੇ ਕਿਤੇ ਸਵਾਦ ਨਾ ਪੜੇ ਹੁੰਦੇ ਤੁਸੀਂ। ਕਿੰਨੇ? ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦੋ ਕਲਾਸਾਂ ਪੜਿਆ ਨਾ, 9 ਡਾਲਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਘੱਟ ਹੁੰਦੇ। ਚੱਲ ਬਹਿ ਜਾ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਹਿਸਾਬ ਹੀ ਕਰਨਾ। ਹਾਂਜੀ, ਖਲੋ ਕੇ ਦੱਸ ਕੰਬਲਾ, ਤੂੰ ਐਤਵਾਰ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਕੀਤੀ ਦੀ ਆ, ਇੰਨੀ ਰੈਸਟ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕੁੜਤਾ ਠੀਕ ਕਰ। ਚੱਲ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਦੱਸ। $4, 401 ਹੋ ਗਿਆ, ਅਤੇ 32, 320, 720 ਰੁਪਈਏ ਹੋ ਗਏ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਵੀ $3 ਲੈ ਕੇ ਅਤੇ ਉੱਤੇ ਪੈਸੇ ਬਚਦੇ ਨੇ 30 ਰੁਪਈਏ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬਾਹਰਲੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਆਉਣਾ ਸੀ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ ਸੀ? ਚਲੋ ਤੁਹਾਡੀ ਹਿਸਾਬ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਭੈ ਜੀ ਸੁਣੋ, ਬੋਲੋ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕੁੜੀ ਪੈਦਾ ਹੋਈ, ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ। ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੀਤੀ, ਸਿੱਖ ਵੀਰ ਸੀ, ਭੈਣ ਸੀ ਉਹ। ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਨਰਸਿੰਗ ਕੀਤੀ, ਬੋਲੋ। ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਓਟੀ ਕੀਤੀ, ਫਿਰ ਉਹ ਹੱਡੀ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨ, ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਡਾਕਟਰੀ ਕੀਤੀ। ਆ ਮੈਂ ਪਤਾ 3 ਪੈਨ ਕਿਉਂ ਲਏ ਨੇ? ਲੋਕ ਮੈਨੂੰ 2-2 ਕਲਾਸਾਂ ਵਾਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਮ ਸੇ ਕਮ 3 ਪੈਨ ਅਤੇ 3 ਲਾ ਲਓ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਅਜੇ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਆ, ਅਜੇ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨਾ। 80 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਅਜੇ ਵੀ ਮੈਂ ਆਦੇ ਤੁਸੀਂ ਗੇਤੇ। ਹੁਣ ਸੁਣੋ, ਉਹ ਫਿਰ ਡਾਕਟਰੀ ਕੀਤੀ ਉਹਨੇ ਹੱਡੀਆਂ ਦੀ, ਬੋਲੋ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਕੀ ਕਰਦੀ ਹੈ? 26 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਦਿਹਾੜੀ ਦਾ ਕਮਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਕਿੰਨਾ? ਬਾਲ ਸੈਟਿੰਗ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ, ਗਰਦਨ ਬੇਟਾ ਪੈ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਫੜੋ ਇਹਨੂੰ, ਖੇਡ ਆਉਣ ਡੇਈ ਉੱਤੋਂ, ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਹੋ ਜਾ, ਉਹ ਉਹਦੇ ਲਾਗੇ ਜਾ, ਉਹਨੇ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ। ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਕੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ? ਬੋਲੋ। ਪਰ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਗਵਾਈ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪੈਨ ਦੀ ਥਾਂ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਨੇ ਦੁਕਾਨ ਖੋਲ੍ਹੀ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਪੈਨ ਰੱਖੇ ਦੇ ਸੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਦੁਆ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਕਹਿੰਦੀ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਪਸੰਦ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਲੈ ਲਓ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਫਿਰ, ਮੈਨੂੰ ਕਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਕਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ, ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਬੇਟਾ ਆਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾ ਪੈਨਸਲਾਂ ਪੈਨ, ਇਹ ਮੈਨੂੰ 6-7 ਦੇ ਦੇ। ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਕੱਪੜਾ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਮੂੰਹ 'ਚ ਹੱਸ ਪਈ, ਕਹਿੰਦੀ ਹੋਰ ਡੰਡੋ ਜੋ ਲੈਣਾ? ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੇਟਾ ਆਹ ਦੇ ਦੇ, ਮੈਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆ। ਨਹੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਲੈਣਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਉਹ ਲੈਣੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆ। ਕਹਿੰਦੀ ਇਹ ਨਾ ਲਓ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਾਰਨ? ਕਹਿੰਦੀ ਇਹ ਲਿਪਸਟਿਕ ਦਾ ਬਾਰਡਰ ਆ, ਸੰਗ ਕਰੋ। ਜਦੋਂ ਤੇਰੀ ਮੰਮੀ ਬਾਰਡਰ ਬਣਾਇਆ ਨਾ, ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਸੁੱਟ ਦਿਆ ਕਰ, ਚੁੱਕ ਕੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਜਿਹੜੇ ਖਰੀਦ ਕੇ ਉਹਨੇ ਹੱਟ ਹੀ ਜਾਣਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਈ ਭਾਅ ਜੀ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਉਹ ਸੀਗੀ ਬਾਰਡਰ ਲਾਉਣ ਵਾਲੀ, ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਦੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਵੀ ਘਰ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਹੈਲੋ,
की। चलो सुनो, मेरी गल नू समझण दी कोशिश करो, कोशिश करो। इदा कारण ए है, असी समझे नहीं। बोलो, असी इको गल समझ ले। बोलो, काम नहीं करना। उची उची बोलो, नसीब दी इंतजार करनी है। बरनाले तो भी एक नसीब हैगा। बोलो, नसीब दी इंतजार करनी है, काम नहीं करना। तो किदी करनी इंतजार? काम नहीं करना मंगल सैन पिंड, नसीब दी इंतजार करी। काम करने की लोड़ ही नहीं, तेरे नसीब च ओडी कार लगी है, किस्मत विच तेरी च, ते जाके कह दी आ कढ़ो कार बाहर, क्यों के मेरी किस्मत विच लिखी हुई है। हुण ते दहेज देने वाले भी कहिंदे ने तेरी किस्मत च नहीं तो तेनूं दे देना ही मोटरसाइकल। समझण की कोशिश करो। बोलो, नसीब कौन हुंदा है? मुबारक वो लोग ने जिन्हों का नसीब खुदावंद यीशु मसीह हुंदा है। कर्म लिखे लुखे नहीं हुंदे, कर्म लिखे नहीं हुंदे। बोलो, कर्म लिखे नहीं हुंदे, कर्म कीते जांदे ने। ताँ ही करके क्या कर्म है तो वर्शिप आ, कर्म नहीं तो वर्शिप ही नहीं। कर्म आ तो भगती आ, जे कर्म नहीं तो भगती नहीं। इबादत इबादत का नाम ही कर्म है, कर्म। फिर किस्मत दे विच हो ते अपे ही आऊ। बोलो सर्जन, बोलो बोलो, किस्मत विच हाउ आपे आऊ। एक आदमी बाहरों आया ते वो कहिंदा जी मैं तुहानूं गल सुणावां, कहिंदे सुणा। वो बाहरों आया ही भाजी ते जर्मन च, उन्हें मैनूं गल सुनाई ते मैं कहा जी फिर। कहिंदा वो आखी जे भी मैनूं ना सुफना आया ते जिन्नियां चीज़ां ने ना तुहाडे कोल ये सारियां मैनूं मिलियां, ते फिर मैनू आवाज आए भी ये किस्मत तेरी विच ही सन। तो वो ना ला ला के बेचारा रखी जाए। देना पैना तो ढेरी लग गई। मैं कह जी फिर। कहना फिर मैं उन्होंने कहा कि सच दस, सुन ये मेरी किस्मत विच सी कि तेरी किस्मत। हैलो, आखो रोंग नंबर ना, हाथ मार पैर ते ना मार। सुनो, हाथ भी नहीं तुहानू हिलाना चाहिए जे सीखना है। ते ओ कहिंदा वेख लो जी किस्मत विच लिखिया होया मिल ही जांदा। कहिंदा मैनू रब दे रूह ने कहा इहनू कख ना दई, तूने सारा चुक लिया। कहिंदा तू मेरी किस्मत भी लै चलिया ना। इहो जी बुत परस्ती करो जिहड़े किस्मत उत्ते ते कर्मां ते विश्वास करदे ने, इहनां तों वड्डा बुत परस्ती कोई नहीं। अज जरूरत यह है समझण दी, जदों जिहदे कोल पंज सी उहने पंज होर कमाए। दौलत, जोर से बोलो, दौलत रखण वाली चीज नहीं, इहनूं इस्तेमाल करो। हौली हौली पढ़िया लिखिया कोई है जिहने प्लस टू कीती होवे? तू कीती कोई प्लस टू? बोल कोई यार। ते मैं कहनी हाँ तेरे वालों क्लासा खोल नहीं लगा। अच्छा हाँ जी, पढ़े हो? चलो जी बोलो। दो तोले सोना, बुद्ध जल्दी जल्दी, एक लख भी हजार का, 60 रुपये, एक लख भी हजार का
बोल आदि मैं बोली जावांगा तो तू सुनी जावी। 1,00,000 की दात चलो तो जे उन्हू तुसी 5 साल वास्ते 6 साल वास्ते काम ते ला दो तो फिर बन गया 2,40,000 का। तू पैसे गिनी जा तो मैं साल गिनी जाना। बोलो लड़की 6 साल दी 2,00,000 दिया वालियाँ बोलियाँ पाइया नानी दादी ने बोली जाना। तो जे 12 साल की हो गई तो पहला उत्ते काम से वह बन गया 2,20,000 40,000। जिदन हो गई वो 18 साल की किन्ने पैसे बन गए। हेलो भाजी 12 पढ़े 4,80,000 छिद गिणने 4,00,000 वो भी छड़ दे सीधा 5 गिण भी कितने 1,000 गिणता रहेगा। नहीं ध्यान न सुनियो ता नुकसान कितने कितने हो रहा मैं वो दसना है। बोलो बोलो 5,00,000 तो जिदन हो गई कुड़ी 18 साल की पांच लाख ठीक है पांच लाख तो जिदन हो गई कुड़ी 24 साल की 10,00,000 तो जिदन हो गई वो 30 साल की 20,00,000 सीधा ही जिदन हो गई 35-36 साल की 35 साल 36 की उची उची बोल के ना चाहे तो जे अजे कुड़ी मरी नहीं जींदी है गिण तो बदल 6 साल होर पा ला 42 साल की होगी 80,00,000 वो फिर ना अजे जींदी मरी नहीं गई तो फिर 6 साल होर पा ला वो फिर बन गई 52 साल की है 1,60,00,000। फिर और अब्राहम करे जी मरी नहीं अजे जींदी है तो वह फिर 6 साल होर पाला 58 साल की होगी। यार मैक दे दे आवाज तो निकल नहीं रही थी 12 पढ़ के थोड़ी आवाज निकलती है कि 24-25 क्लासा पढ़े हुए तो बंदा वार मैक उन्होंने वो फड़ाया जिद आवाज ही है नहीं छिज बोल ये 58 साल की कुड़ी हो गई तो पैसे हो गए ने 3,00,000,000 किन्ने लख है 20,00,000 मैक च बोल इतना मूह ला के रख तू कि गिण के देन दिया 5,00,000 कुड़ी हो गई जी 58 साल तो 6 साल होर पाल तो हो गई 64 साल की 64 साल की हो गई तो पैसे किन्ने हो गए उच्च बोल अजे नहीं मरी हो अजे है गई हो किन्ना हो गया यार 6,40,00,000 ते रब करे रहम तो फिर होगी 6 साल होर पाला किन्ने दी होगी है 12,80,00,000 80 छड़ हाँ सीधा 13,00,000 कह दे आधे अजे 6 साल होर जींदी नहीं मरी नहीं है अजे किन्ना हो गया 26,00,000 ते रब रहम करे ते जे 80 साल की होगी तो फिर किन्ने हो गए 26 दूना 52,00,000 का नुकसान कर दी है एक औरत जड़ी 2 साल जड़ी 2 तोले सोना रखे तो 52,00,000 का नुकसान कर दी है उस परिवार का जिथे वो जाती है ब्याई। बोलो नेक औरत मूह कड़ी कर घर बना जड़ी नेक नहीं घर जाड़ी
देख लो 26 करोड़ का तो 2 थोड़े सोना लगा के इन्ना जागती है तो घर कितों बनना ता कहने कुड़ी घरों थोड़ो चलो तू बह जा थक गया होना सच दसो ये तो ही नुकसान कर रहे हो या नहीं बोलो बोलो कर रहे हो या नहीं जिहड़ी जिस घर 80 साल की बीबी रह गई 2 तोले सोना उन्हें कन्ना च पाया वा ते उन्होंने कन्ना च पाया की पता ते दसो भी 26 करोड़ का नुकसान हुंदा के नहीं 26 करोड़ की ताली इतनी किला आऊंगी जर करते साहब 20 साहब बाइया तो नाल करते साहब वह 22 लाख का 1 किला तो 26 करोड़ के किन्ने किले हो गए तू हिसाब कर उन्होंने इन्ना तुसी नुकसान करते हो जदों बोलो जदों गीत गाँवते हैं साई भाई बोलो जमीन दे वारस होवणगे मुबारक अल्लाह दे लागो दी सरदार भाजी ना वो नंगिया कहिंदा वे 5-5 मरले मकान बनाउण दी थां मंगदे ने सरकारां कोलों ते गीत गाउंदे ने जमीन दे वारस वो कहिंदे ओ जिहड़े ते वारस आ गई है जमीन समझो समझो बोलो धार्मिक किताबां विच जेवर पौना मना है खुदा नू पता है जे सोना रखोगे ते 26 करोड़ दा नुकसान करेगी एक औरत एक खानदान दा जिथे ब्याही जांदी अजी जो मैक लागे मूँह कर दे दौड़ के वो डिग बना पी यार अजकल दे जवान भी जरा हिसाब ना ही होंगे तुहाडे कोल 4 तोले दियां चूड़ियां सी तुसी बेची बेचियां सी कि गवा दित्तियां सी देतियां सी 4 तोले दा तेरे कोल कैंठा सी तू दे दिता सीगा कि लका दिता सी हुण वेख लो 4 तोले दा कैंठा ते 4 तोले दी चूड़ियां ते 2 तोले सी तवीतड़ी ते कांटे इन्हें दिता दे हुण सारिया ने ध्यान ना सुनना ये इन्ने क दियां 15 किले जमीन आ जाती है ते रब ने इन्हां नूं ताकत दित्ती दलेरी दित्ती हुकम मन्नण दी अज मैं ते तुसी इत्थे इबादत कर रहे हैं ठीक की है दसी यार 260 किले लो जी 260 किले उजाड़ी है बीबी जिहड़ी जेवर पा के घर वसाउंदी है सारे जे 2 तोले गिणिया जे सरदा बनता है ते बोलो आए खुदा उची बोलो असी गरीबी पैदा करने वास्ते होए हैं गरीबी तुसी खुद घर विच लिआउंदे हो खुद हुण ओ लड़की जदों उन्हें दुआ कराई सी उहदे कोल उदों 1 हस्पताल सी ते हस्पताल च मैं दुआ करन गया ते किसी ने कहा कि संत ने वो भी फिर उन्होंने भी दुआ करवाई कि हुण डॉक्टर बनाए ने रखे ने इत्थे भी KG हस्पताल हैगा सामने मिशन हस्पताल है फिर उत्थे भी हस्पताल CMC उन्हां कोल लोहे दे डॉक्टर है नहीं इस लड़की ने लोहे दे 2 डॉक्टर खरीदे ते लोहे दे डॉक्टर तनखाह भी नहीं लेंगे
उच्ची बोलो, ए नुकसान कौन करूंगा? ये वो ही है जरा तुम खैड़ा नहीं छड़े। एक बार हाथ खड़ा कर लो, मुड़के 26 करोड़ का नुकसान करो भावे 72 करोड़ का कराओ, हाथ खड़ा कर दो कि सानू समझ आ गई। सीमा तेरे घरों रोटी नहीं खानी है ऐतकी, क्योंकि तू कलाम नहीं सुनती तो ना मानती, तो जे तू कलाम नहीं सुनती तो अं क्यों रोटी खानी है? कलाम जे भुखे प्यासे होवोगे तो रजाए जाओगे। समझ गए? हुण दसो नुकसान है साडा अपना वा के गुआंढियां दा? ये करना चाहिए। जे तेनों किसी ने ब्याह के लै ही आंदा तो उन्हें इसलिए थोड़ा लिया के आया। नंबर दो, ये जिहड़ा एक आदमी जिहदे कोल तोड़ा सी 25 किलो चांदी, जे बिजनेस करना हो तो थोड़ी नहीं होंदी। जे बिजनेस करना हो तो 25 किलो चांदी थोड़ी नहीं, थोड़ी नहीं। जोर से बोलो, अजय भी जिन्ना सोना जिन्नी दौलत हिंदुस्तान में, अजय भी मैं दावा करके कह सकना इन्ना सोना इन्नी चांदी किसी भी देश में है। बोलो, 26 लाख रुपया एक लड़की पंजाब जी पैदा हुई, पंजाब जी पढ़ाई लिखाई कीती, ते पंजाब दे वेच ही उन्हें मेहनत कीती, कर्म कीता, कर्म डिजाइन नहीं बनाया अपने मुंह ते, कर्म कीता, ते उस कर्म दे नाल वो 26 लाख कमांदी आ। तो लोग कहते ने किसी ने हस्पताल वेचना तो हूँ इको गाहक हैगा, कौन? अमनदीप। बोलो सारे जो बोलो, असी भी पंजाब च पैदा होए जी, बोलो शर्म ना करो, बोलो अही तो नहीं कमा सके, बोलो। सवाल करो मेरे ना कि अजे भी कोई कमा सकता? रब ने तो गाड़ी ओद नहीं किया काम बंद, वो अजे भी जे तुसी होश विच आ जाओ, होश विच आ जाओ, होश विच आ जाओ, अजे भी यसू नू अपनी किस्मत मान लो, अजे भी नसीब अपना यसू नू मान लो, अज भी जिथे तुसी है इथे खुदा ने तेरे पैर थले सारिया दौलतों के हीरे रखे हैं। जोर से बोलो, ईमानदार का एक नाम, ईमानदार का एक नाम दौलत है, दौलत, दौलत। जिदा नाम ही खुद दौलत हो तो गरीब हों। सुन दे, ये हम कन्वेंशन है 4 दिन की, किन्ने दिन की? उची बोलो जोर से। असी सन 75 विच 15 दिन की कन्वेंशन का रिकॉर्ड बना के रखिया, विद चाह पानी रोटी खाना बहना हर चीज कसरत ना हो, जलेबियाँ की सारिया सारे भोजन ते पास्टर यूसुफ सन ये भी इत्थे बैठी है इन्हां दे पापा। मैं कहा मैं तां कन्वेंशन करनी है, कहिंदे किन्ने क दिनों की करनी? मैं कहा 15 दिनों की, कहिंदे 15 दिनों की ठीक है, पर मैं कहा शर्त एक, ये बाहर जाके ग्राही कीती ना मैं नहीं आना, कहिंदे नहीं होएगी।
दुआ कर दो। दुआ की थी तो 10 किलो आटा सी। हेलो बोलो जोर ना। मैं कहा जे एक मुट्ठी आटा मटके भर सकता तो 10 किलो आटा की नहीं कर सकता। जलेबियां भी विचो ही 10 किलो विचो। एक मुर्दा लैके आया बच्चा अपना मरिया होया तल तल मंडी का झीरा का, वह भी आन के बैठा तो बैठा रहा लड़का लैके मरिया होया तो उठे तो वह लड़का जिंदा हो गया। कहिंदा रोटी नहीं हाँ मेरा लड़का भी जिंदा हो गया। जोर से बोलो 40 साल इस मुंडे नू ना तेरा ध्यान के भी डिगे ना तो बाकी छेड़े होना सारिया बीबिया ने इनू देखी जाना ये मुंडा है निका जहा शौक है वह फिरन तुरन का तो इतना ध्यान रखना डिगे ना बस वो आना चाहता इधर वो गाड़ी है फाटक बड़ा काका चुक के तो उरले बन्ने कर दे। सुन रहे हो तुसी हुण फिर वह गल ही की पंजाबियों वाली की मैं क्या वा 40 साल जी बोलो 40 साल इसराइलिया उत्ते तुहाडा ते इसराइलिया का बड़ा फर्क दे। तुहाडे हाथ विच कोई लाठी नहीं कोई तलवार नहीं तुहाडे हाथ विच कोई बारूद भी नहीं तुहाडे हाथ विच इक्को ही खुदावंद यीशु मसीह का हाथ है। वो तो कतलाम भी करते ने फिर भी उन्होंने 40 साल आसमान तो मन्ना खिलाया। जी बोलो मैनू किसी ने कहा तुसी लंगर लाते हो तो किन्ना क चिर ला सकते हो। मैं कहा यीशु मसीह दे आउण तक लंगर खत्म नहीं होगा। तुसी बोलो ये हो सकता उची बोलो हाँ जोर से बोलो। हरमंदर साहब जाके वेखो लंगर रोज मिलता कि नहीं उची बोलो बोलो तो तुम जाके पैसे दे के होंगे रब नू निका जा ना समझ वो जुगनू नहीं है भी कदी कदी लोड़ निकलती है वो तो रोशनी का जलाल का बादशाह है। यहो जहा विश्वास रखो रब नू मनना ते रब नू मन के एवं किलो दाल दही सानू ना खिता बाप होगा तो दे देना कदे की दे दे की मंगते जे बने एहो जी शान रखो तू कमे तो हो जाए। ये शान है ईमानदार दी ये शान है ईमानदार दी ये शान है ईमानदार दी। ते एक कदी नहीं दिल थोड़ा करया करो तुसी खुद ही दौलत हो तू खुद ही एक हीरा है ते जे हीरा ही गरीब हो गया तो फिर ताडा की बनेगा। आ बोलो सुन लिया तुसी उची बोलो उसने एक तोड़ा ले लिया तो उन्हें छुपा दिता। जोर से बोलो सोना रब दिंदा छुपाउण वास्ते नहीं कान सजाउण वास्ते नहीं गला सजाउण वास्ते नहीं। खुदा ने कहा कान ढक के रखने सोना दिता कर्म कर बोलो जोर से हीरे दिते ने कर्म कर सोना दिता कर्म कर तेरा तो कर्म ही यीशु मसीह है तेरा ईमान भी जे तुसी पूरी स्टडी कदे लोगे ना तो फिर ईमान भी यीशु मसीह का नाम है। उची बोलो जे तेरे को यसुआ तो ईमान ही है नहीं
ये तो हो नहीं सकता। हुण मेरे को ईमान सी, मैनू कहा किन्ना चिर कन्वेंशन कर सकते हो, मैं कह यीशु मसीह दे आउण तक 10-20 राजू कर सकते, उच्ची ने बोल के 10 कह ले लिया भी करके 10। बोलो हुण मैं रिकॉर्ड आ 15 दिन की कन्वेंशन का, जे 15 दिन बिना गराई तो तुसी बोलो भी वो आटा वधदा किदां सी, बोलो पुछो। वो वधदा सी अमान दे नाल, बोलो 40 साल मन्ना डिगदा रहा, जेड़े मन्ना खांदे सन रिकॉर्ड आ 40 साल तक बीमारी नहीं हुए। जे नहीं तो कूच की किताब पढ़ लो, जे इसराइल विच उस वक्त जो मन्ना खांदे सन एक भी बीमार नहीं सी होया। बोलो चलदे किदां सन, उची बोलो चलदे इदां सी जिदां एक नौजवान चलदा है, क्योंकि लिखिया बाइबल च उन्हां विच एक भी कमजोर है नहीं सी। लोकी कहिंदे आ सगों तां ते बीमारी बड़ी फिट बैठी, कहते अगे अणक लैके पढ़ते सी, हुण मैं तुसीं अणक तो बगैर पढ़ते हो। मैं कहा खुदा ने वादा कीता सी मैं तुहानूं फिर 40 साल का बनाउणा, ते डॉक्टर ने गवाही दित्ती नाप के भी ब्रेन भी हर चीज़ 40 साल वाली होगी। हुण तुसीं दस्सो थका टुटिया मैं लगना, नहीं नहीं थकिया टुटिया होया, अही क्यों टुटी है अही क्यों थकी है। बोलो असी क्यों थकीए, क्यों थकीए, जोर से बोलो क्यों थकीए, क्यों थकीए, क्यों के बोलो से साडा जोर खुद खुदा है। तो तू एवं शुक्रवार भी थक जाना, बड़ा नहीं तरस आया कि नहीं अज पापा नहीं आया थक गया। चलो थकावट बिचे होंगी है, पर एक गल याद रखियो जो मैं सौना ना रात में तो मैं कई बार अजीजा लागे हों तो होंगरा जहा निकलता तो कह दें होंग देखियो, मैं क्या वैसे भी होंगे कहने वैसे नहीं थोड़ा जहा घट जाया करो, घट सेवा करया करो, घट सही सही बोलियो। तुहानू लगता भी जिमें थकिया टुटिया डिगया टठिया है, नहीं लगता ते हुण तुसीं आप ही दसो, जोर से बोलो साडा जोर साडा जोर कौन है, जो थक जाते हो नागा पा देंगे हो तुम ना थकिया करो। साड़ी भैन जी हुणे दस के गई गुड़ दे के गई ते बीमार हो गई सी, कहनी मैं मर चली हूँ। मैं क्या नहीं ये साढ़े पारी साहब ने उन्होंने मम्मी है, मैं क्या नहीं ते क्योंकि मैं क्या मैं तुम्हें विह के लिया दादा ये पापे का विह किया है साढ़े साधक साहब, तो जो गए ने ना दुनिया तो इस तरह नहीं गए रुल खुल के कह के गए ने चलिया, तो जिन्ना जवानी वेले उन्हें चेहरे के जलाल सी ना मरे हुए तो भी हैगा सी। मेरे कहन दा भाव बोलो
इस जरा एक तोड़े वाला सी उन्हें छुपा के रखिया। बाइबल विच लिखिया जेड़ा दौलत नू छुपाएगा ते काम उत्ते नहीं लगाएगा उन्हू सजा मिलेगी। हुण उन्हें छुपा दिता। मालक आया उन्हें कहा मैं डर गया। उन्हें कहा क्यों डर गया? कहते इसलिए डर गया भी मालक बड़ा सख्त है। मैनू भी तो कहते बड़ा सख्त सुना। मैं हम सख्त सुनाया कि हिसाब करके तुम दसिया उची बोलो ये सख्त है। उची बोलो इन कहते लोग सख्त सुना दे। चलो हम बोलो बोलो एक भी हुक्म खुदा का सख्त नहीं। पाप हर एक पाप जरा करोगे बड़ा सख्त है पर खुदा का हुक्म सख्त नहीं। कभी नहीं कहना खुदा बड़ा सख्त है। चलो नंबर दो उस आदमी ने कहा ये मैं जानता हाँ खुदा जिथे तू नहीं बीजदा मैं उत्थे तू वढ़ लैना। तो उन्हें कहा जिथे मैं नहीं बीजदा मैं उत्थे भी वढ़ लैना तो जे तू बीजदा तो मैं ना वढ़दा। तू बीजिया नहीं भावें 10 रुपये ना तेरे को जमा ना करके रख उन्होंने काम पर लगा। हेलो बेटा खड़े हो तुसी बूढ़ा वाले वाले ये लड़की तेरे कित्थे सौरे कित्थे? अच्छा काका ना मैक दियो जल्दी डिगना पई सुन दियो ध्यान ना। देखो जे सुनोगे ना तो समझोगे तो ये गरीबी तुहाड़े जिहड़ी घर दे विच जिहड़ी तुहाड़े घर दे विच बैठी हुई आ गरीबी ये तुसी खुद खरीद के लियांदी आ ते गरीबी नूं तुसी घरों जान नहीं देंदे। हाँ जी जिहड़ा तुहाडा जीवन सी तुसी संगत कीती ते तुसी जो जो कहता खुदा ने सब कर दिता। हुण तुहाडा जिहड़ा भरा आया जिहदे बच्चियां ने दुकान बनाई हुण दस्सियो ओ बच्चियां ने किड्डे किड्डे सी जिन्हां ने दुकान पाई? छोटे सी कोई 10 साल दा 9 साल दा। अच्छा तो उन्हें दुकान किदा बनाई? तुसी बनाइया जाड़न लिया जे रब ने पूछना आ दुकाना बनाइया हुई क्यों जाड़िया तसा क्यों जाड़िया? तुहाडे कोल जवाब ही है नहीं। सारी जमीन तुहाडी सी पर तुस रहन ही नहीं दिती। ₹10,000 कमाउंदे ने ते पटाके किन्ने दे लिया के दित्ते सी ओ मुरमरे जे? चलो फड़ लो जी मैक। दस पैकेट लिया बड़ा मुरमरा जहा खाते ने कि उन्होंने केंद्र ताड़ी दुकान से भी आ कहते डरते नहीं बोलन डे कुरकरे सही उन्होंने खाधे नहीं तो मंजी तो ला ले तो खरीद लग पे लोग वो बेच गए 10 रुपया तू इस वे 10,000 की उन्होंने कमाई है। बोलो मेरे बिजे बिजे ये बच्चे बड़े गलत सी। बोलो
काका इन्हें मैं तेन कहना राजू बड़े चिर आवाज सट कर दे कंघी नाल ऐं कर दे ये सुन दे हुण अकल किन बीती किस्मत कौन बनिया बोलो अकल किन दिती ते एवें रिश्तेदार ने भी ना तंग करिया करूंगा बोलो दुनिया विच वर्ल्ड विच अगर जिन्हां नूं शहनशाह कहा जाता खड़े के पड़े ताकत ना बाइबल पढ़ सकता पढ़िए जल्दी पहला सैमुएल 2 बाब दी 8 आयत तू बह जा तू नौजवान है जो गरीब नू खाक विचो कटदा है खुदा ते कंगाल जिड़ा कंगाल है कंगाल कहने ने कुर्ता कपड़े भी उदे कोल है नहीं आटा भी घर विच है नहीं तो कंगाल नू घ्यूरे विचो कटदा है और उन्होंने पतविंता विच बिठावे हालेलुया प्रताप दी गद्दी दा वारस बनावे प्रताप दी गद्दी दा उर्दू च लिखिया वो गरीब को खाक में से उठाता और कंगाल को घ्यूरे में से निकालता उसके बाद उसको शहजादों के साथ पठाता शहजादों के साथ गड्डी दे कुछ भी नहीं सी कई गड्डियां दान करनिया ने अदर नजर मारो ये सारे साइकिल ते होंदे सी उधर मारो देखो हुण की चमकदियां ने बोलो इन्हां लुटमार नहीं कीती चोरी नहीं कीती इन्होंने खुदा को अकल ले तो खुदा ने दे दी है इस वास्ते अज काम करो जोर से बोलो बोलो जोर से जोर से जोर से जोर से पहले मैंने जीजा कहती तुसी ना जाया करो मैं कह चलो ठीक है तो फिर दुआ कर दो ते फिर दुआ करके कहीं चल जाओ फिर खुदा साथ हो गए तो मैं अज फैसला करना नाले मैनू कहनी घट कर ते नाले दुआ करके कला दें भी खुदा तेरे साथ हो गए देख लो खुश हो रहे ने सुन दे कि नहीं दसो तुसी शहजादियां विच बैठन वाले हो तुसी लोकां दे भांडे मांजन वाले नहीं लोग तुहाडी सेवा कर सकदे ने तुसी नहीं बोलो खुदा सानू उठाउंदा बनाउंदा शहजादियां च बिठा दिंदा फिर असी सानू पता की कहिंदे ने शहजादे जोर से बोलो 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 शहजादे बनोगे तो फिर मजूसिया ने पूछना तुहानू तुहाडे पिंड दिया ने तलवंडी वाले ने पूछना है पूछना है दसो तुहाडा यसू कित्थे है तो फिर जो दसना वा ना उदो एदा नहीं दसना तुसी अज तो गैर हाजरी नहीं करनी बेशक नहीं तुरन की ताकत तुर पाओ तुरदियां तुरदियां लत्तां पैर मजबूत हो जान बोलो सुस्ती
सुस्ती सुस्ती साड़ी बड़ी भैन है, इस भैन का खेड़ा छड़ दो नहीं तो तेन मंगती बना देंगे, इस सुस्ती तेन घर काम करने वाली बना देंगे, इस सुस्ती तेन भांडे लुक से मांजन वाली बना देगी, इस सुस्ती हुण बोलो वो जिहड़ी लड़की 26 लाख कमांदी आ बोलो वो सची मची लड़की आ? मैं क्या जी लड़की आ जी, फिर ओहदा घर वाला होना बहुत दौलत वाला? ना ना, जे मैं घर वाले की गल दसी तो तुम हैरान हो जाना तो किसी ने जाके दस देना, हाथ खड़ा करके दसो भी सुस्ती चंगी आ गई है सुमसी चंगा? जी बोलो बोलो कौन हुण बोलो सुस्ती उहदे कोल ईमान भी हैगा चुनिया होया भी हैगा, 5 किलो चांदी भी हैगी है, पर ओहदा नां सी सुस्त, कम नहीं कीता, कम करो मेहनत करो, पहला हुक्म ही है तुहानू कम करो, कम वर्क इज वर्शिप, कम करो कम करो जिथों तक हो सके, पढ़ाई ज्यादा तो ज्यादा करो। अजने इतने बच्चे बैठे ने ए दावे वाली गल आ, बोलो 1 लाख बच्चा हो सन्ना दे विश्वासी, 1 लाख बच्चे नू एमए करा सकते ने, खड़ा के दस करा सकते ने कि नहीं? उधर नू करके क्या अगर कुकवीच लगा रहा, दौर से बोल जिन्हें सुस्ती तो चाड़ी है, सुस्ती की वही भैन है कि पता नहीं निकी, उन्होंने कह भी सुस्ती छोड़ो, कह खुदा पढ़ा सकता, किन्ने बच्चों नू आपे दादा सरदा बनता हूं आप ही एक बार यार कह दे, एक बार कह दे और है रेली है तभी भी पढ़ देते न्याणे बह जा बैजा भरा हूँ तुसी पढ़ोगे तो जेडे नहीं पढ़े उन्होंने समझाओगे तुसी की क्या जेडे नहीं पढ़े बोलो उन्होंने समझाओगे समझाओगे कौन समझाओगे समझ गए हूँ आखिरी गल सुस्ती ना हुंदी उन्हों नरक ना मिलता, दौलत भी उन्नी दी उन्नी रही पर उन्हों नरक विच सुट दिता, नाले रोया कर नाले कचीचियां खाया कर कचीचियां वटिया कर, जिन्हें सुन लिया खड़ा करो, चलो हाथ थले करो, खड़े हो गए अज करार करना, हाथ उठाओ, एहो दुआ करो सानू सुस्ती तो छड़ा, दुआ कर दे सुस्ती, तारीफ करन विच सुस्ती, खुदा सानू सुस्ती तो छुड़ा, इस सानू दौलत दित्ती।
ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਿੱਤੀ ਅਸੀਂ ਵਿਖਾ ਸਕੀਏ, ਅਸੀਂ ਵਿਖਾ ਸਕੀਏ, ਯਿਸੂ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਵਿਖਾ ਸਕੀਏ। ਘਰ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਹੁਕਮ ਮਿਲੇ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਸੁਣਨਾ, ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਅਮਲ ਕਰਨਾ, ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਨਾ ਸੁਣਨਾ ਤੇ ਨਾ ਸੁਸਤੀ ਕਰਨੀ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੋੜਾ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਹੱਥ ਪੈਰ ਬੰਨ ਕੇ ਬਾਹਰ ਦੇ ਹਨੇਰੇ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਉੱਥੇ ਇਹੋ ਹੀ ਕੰਮ ਰਹੇਗਾ, ਰੋਣਾ ਤੇ ਦੰਦਾਂ ਦਾ ਪੀਸਣਾ। ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਖੁਦਾ ਰਹੇਗਾ ਉਨਾ ਚਿਰ ਤੇਰਾ ਰੋਣਾ ਤੇ ਦੰਦਾਂ ਦਾ ਪੀਸਣਾ ਰਹੇਗਾ। ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਸਜ਼ਾ ਤੋਂ ਬਚਣ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਹੱਥ ਉਠਾਓ, ਜੋ ਵੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਉਹਨੂੰ ਕੰਮ ਤੇ ਲਗਾ, ਕਰਮ ਕਰੋ ਕਰੋ ਕਰੋ। ਤਾਲੀ ਵਜਾ ਕੇ ਸਾਰੇ, ਜੇ ਤੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਵੀ ਸੁਸਤੀ ਅੱਜ ਚਲੀ ਜਾਏ, ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਭੈਣ ਸਕੀ ਆ ਸੁਸਤੀ, ਅੱਜ ਇਸ ਭੈਣ ਨਾਲ ਨਾਤਾ ਤੋੜ ਲਓ ਤੇ ਐਸਟਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਤਾ ਜੋੜ ਲਓ। 127 ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੀ ਉਹ ਪਲਕਾ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਤੋਂ ਸੁਸਤੀ ਛੱਡ ਦੇਣੀ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰੋ, ਜਿਹਨਾਂ ਰੱਖਣੀ ਆ ਥੱਲੇ ਕਰ ਲਓ ਹੱਥ, ਜ਼ੋਰ ਸੇ ਬੋਲੋ। ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੂਹ ਮਿਲਣਾ, ਉਹਨੇ ਪਹਿਲਾ ਕਰਮ ਕੀ ਕਰਨਾ? ਸਰ ਬੋਲੋ, ਪਹਿਲਾ ਕਰਮ ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ? ਪਹਿਲਾ ਕਰਮ ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ? ਅੱਜ ਰੂਹ ਮਿਲੇਗਾ, ਰੂਹ ਤੇਰੇ ਜਿਸਮ ਚੋਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਰੋਗ ਦੂਰ ਕਰੇਗਾ, ਦੂਰ ਕਰੇਗਾ। ਰੂਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਿਫਾ ਵੀ, ਈਮਾਨ ਵੀ, ਪਹਿਚਾਨ ਵੀ, ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ 'ਚ ਇਹ ਸਾਰੇ ਅੱਜ ਰੋਗ ਦੂਰ ਹੋਣਗੇ। ਰੂਹ ਦੇ ਛੂ ਲਿਆ, ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਤਾੜੀ ਕਰੋ। ਤਾੜੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਖੁਦਾ ਨੇ ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਲਿਆ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਆਏ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੰਗਿਆ ਤੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਤੇਰਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰ। ਜੋ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਚਾਹਿਆ ਤੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਤੇਰਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਰਕਤ ਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ। ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦਾ ਫਜ਼ਲ ਹੁਣ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੱਕ ਤਮਾਮ ਇਮਾਨਦਾਰਾਂ ਮੁਕੱਦਸਾਂ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇ। ਆਮੀਨ।